हेलो गाइस, तो ये है भैया का रिसेप्शन पार्टी का वीडियो। तो ये देखिए कितना सुंदर पंडाल बन के रेडी हुआ था और रिसेप्शन शुरू होने वाला था। देखिए यहाँ पे अभी भैया भाभी नहीं आए हैं और कुछ ही देर में देखिए इतना तेज आंधी बारिश आया कि ये देखिए क्या हो गया। उसके बाद फिर अंदर में रूम के अंदर बनाया गया स्टेज। तो मिस्त्री आया, जल्दी जल्दी यहाँ पे स्टेज बनाया। उसके बाद फिर रिसेप्शन पार्टी शुरू हुआ। तो सारे गेस्ट लोग आए हुए थे। तो फिर क्या किया जाए, पंडाल में तो हुआ नहीं क्योंकि पंडाल गिर गया था। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे सब लोग फ़ोटो वोटो क्लिक करवा रहे हैं और सारे गेस्ट लोग आ गए थे। तो यहाँ पे सब गिफ्ट दे रहे हैं और बाहर में जाके सब लोग खाना खा रहे हैं। तो चलिए आप लोग वीडियो में बने रहिए। और मेरा वीडियो कोई ना फ़ोटो कोई क्लिक कर दिया ना वीडियो कोई बना दिया। हम बार बार मोबाइल दे रहे थे, मेरा वीडियो बना दो, मेरा वीडियो बना दो। सब अपने में बिजी था, कोई मेरा वीडियो नहीं बनाया। थोड़ा सा मेरा वीडियो होगा इसीलिए चलिए मन छोटा हो गया, पर कोई बात नहीं। तो नेक्स्ट वीडियो आएगा किस चीज़ का, तो फर्स्ट रसोई का आएगा, भाभी का फर्स्ट रसोई का। तो फिर आप लोग मेरा वीडियो पूरा देखिए और लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बताइए मैं कैसी लग रही हूँ साड़ी में, पिंक पिंक साड़ी में। और मेरा तबीयत सही नहीं था तो इसलिए खांसी वासी सब हो रहा था। तो चलिए देखिए मेरी भाभी कैसी लग रही है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा भैया कैसे लग रहे हैं और मैं कैसी लग रही हूँ।
चलिए गाइस, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और हम लोग खाना खाने जाते हैं क्योंकि लेट हो गया था। तो और यहाँ पे देखिए खाने में क्या क्या है। तो ज़्यादा वीडियो नहीं बनाए थे क्योंकि मेरा फ़ोन चार्ज ही नहीं था, क्योंकि चार्जर मेरा खो गया था कहीं।